उषास असी मारसी मोही कुठाय। धर्म की धूरी को धारण करने वाले राजा दशरथ ने धीरज धरकर नेत्र खोले और सिर धुनकर तथा लंबी सांस लेकर इस प्रकार कहा कि इसने मुझे बड़े कुठौर मारा, ऐसी कठिन परिस्थिति उत्पन्न कर दी जिससे बच निकलना कठिन हो गया। आगे दिखी जरत ऋषि भारी, मनहु रोष तरवरी उघारी। मुठी कुबुद्धि धार निठुराई, धरी कुबरी शान बनाई। प्रचंड क्रोध से जलती हुई कैकेयी सामने इस प्रकार दिखाई पड़ी मानो क्रोध रूपी तलवार नंगी खड़ी हो। कुबुद्धि उस तलवार की मूठ है, निष्ठुरता धार है और वह कुबरी रूपी शान पर धरकर तेज की हुई है। लखी महीप कराल कठोरा, शन्य की जीवन ले मोरा। बोले राव कठिन करी छाती, बानी सभी नैता सुसुहाती। राजा ने देखा कि यह तलवार बड़ी ही भयानक और कठोर है और सोचा क्या सत्य ही यह मेरा जीवन लेगी। राजा अपनी छाती कड़ी करके बहुत ही नम्रता के साथ उसी कैकेयी को प्रिय लगने वाली वाणी बोले। प्रिया बचन कस कहसी कुभाती, भीर प्रतीति प्रीति करी हाथी। मोरे भरतु राम दुई आँखी, सत्य कहूँ करे शंकर राखी। हे प्रिय, हे भीरु, विश्वास और प्रेम को नष्ट करके ऐसे बुरी तरह के वचन कैसे कह रही हो। मेरे तो भरत और रामचंद्र दो आंखें अर्थात एक से हैं, यह मैं शंकर जी को साक्षी देकर सत्य कहता हूँ। अवसी दूत मैं पठइब प्राता, ऐहि बेगी सुनत दो भ्राता। सुदिन सोधि सब साजु सजाई, देव भरत कहूँ राजु बजाई। मैं अवश्य सवेरे ही दूत भेजूंगा। दोनों भाई भरत शत्रुघ्न सुनते ही तुरंत आ जाएंगे। अच्छा दिन सुधवाकर सब तैयारी करके डंका बजाकर मैं भरत को राज्य दे दूंगा। लोगुन राम ही राज कर, बहुत भरत पर प्रीति। मैं बड़ छोट विचार जिया, करत रही नृपनीति। सियावर रामचंद्र की जय। राम को राज्य का लोभ नहीं है और भरत का पर उसका बड़ा ही प्रेम है। मैं ही अपने मन में बड़े छोटे का विचार करके राजनीति का पालन कर रहा था, बड़े को राज तिलक देने जा रहा था। राम शपथ सत्य कहूँ शुभाऊ, राम मातु कछु कहेऊ न काऊ। मैं सब कीन्हु तो ही बिनु पूछे, ते हित परेऊ मनोरथ छूछे। राम को 100 बार सौगंध खाकर मैं स्वभाव से ही कहता हूँ कि मैं राम की माता कौशल्या से इस विषय में, राम की माता कौशल्या ने मुझसे कभी कुछ नहीं कहा। अवश्य ही मैंने तुमसे बिना पूछे यह सब किया, इसी से मेरा मनोरथ खाली गया। ऋष परिहर अब मंगल साजु, कछु दिन गए भरत जुबराजु। कहीं बात मोहि दुख लागा, बर दूसर असमंजस मागा। अब क्रोध छोड़ दे और मंगल साज सज, कुछ ही दिनों बाद भरत युवराज हो जाएंगे। एक ही बात का मुझे दुख लगा कि तूने दूसरा वरदान बड़ी अड़चन का मांगा। अजहु हृदय जरत ते ही आचा, रीस परिहास की साची हूँ साचा।
कहु तजिरोषु राम अपराधु, सबको कहई राम सुटे साधु। उसकी आँच से अब भी मेरा हृदय जल रहा है। यह दिल लगी में, क्रोध में अथवा सचमुच ही वह सच्चा है। क्रोध को त्याग कर राम का अपराध तो बता। सब कोई तो कहते हैं कि राम बड़े ही साधु हैं। तुहु सराहसी करसी स्नेहु, अब सुनि मोहि भयउ संदेहु। जासु सुभाव अरिहि अनुकूला, शोकि में करे प्रमातु प्रतिकूला। तो स्वयं भी राम की सराहना करती और उन पर स्नेह किया करती थी। अब यह सुनकर मुझे संदेह हो गया कि तुम्हारी प्रशंसा और स्नेह कहीं झूठे तो न थे। जिसका स्वभाव शत्रु को भी अनुकूल है, वह माता के प्रतिकूल आचरण क्यों करेगा। प्रिया सरिस परिहरई, मागु विचारी विवेकु। जे ही देखो अब नयन भरी, भरत राज अभिषेकु। सियावर रामचंद्र की जय। हे प्रिय, हंसी और क्रोध छोड़ दे और विवेक विचार कर वर मांग, जिससे अब मैं नेत्र भरकर भरत का राज्याभिषेक देख सकूं। जिय मिन बरुबारी बिहीना, मनि बिनु फनि को जिए दुख दीना। कहु सुभाव न छलु मन माही, जीवन मोर राम बिनु नाही। मछली चाहे बिना पानी के जीती रहे और सांप भी चाहे बिना मणि के दिन दुखी होकर जीता रहे, परंतु मैं स्वभाव से ही कहता हूँ, मन में छल रखकर नहीं, कि मेरा जीवन राम के बिना नहीं है। समुझ देखु जिया प्रिय प्रवीणा, जीवन राम दरस आधीना। सुनि मृदु वचन कुमति अति जरई, मनहु अनल आहुति घृत परई। हे चतुर प्रिय, जी में समझ देख, मेरा जीवन श्री राम के दर्शन के अधीन है। राजा के कोमल वचन सुनकर दुर्बुद्धि कैकेयी अत्यंत जल रही है, मानो अग्नि में घी की आहुतियां पड़ रही है। कहई करहु किन कोटि उपाया, इहाँ न लागी राउरी माया। देहु गिलेहु अजसु करि नाई, मोहि न बहुत प्रपंच सोहाई। कैकेयी कहती है, आप करोड़ों उपाय क्यों न करें, यहाँ आपकी माया नहीं लगेगी। या तो मैंने जो मांगा है सो दे दीजिए, और नहीं तो ना ही करके अपयश लीजिए। मुझे बहुत प्रपंच नहीं सुहाते। राम साधु तुम साधु सयाने, राम मातु भली सब पहिचाने। जस जस कौशीला मोर भलता का, तस फल उन्हीं देऊं करि साका। राम साधु हैं, आप सयाने साधु हैं, और राम की माता भी भली है। मैंने सबको पहचान लिया है। कौशल्या ने मेरा जैसा भला चाहा है, मैं भी साका करके उन्हें वैसा ही फल दूंगी। होत प्रात मुनि बेश धरी, जौ न राम बन जाही। मोर मरनु अराउर अजस नृप, समुझिय मन माही। सियावर रामचंद्र की जय। सवेरा होते ही मुनि का वेश धारण कर यदि राम वन को नहीं जाते, तो हे राजन, मन में समझ लीजिए कि मेरा मरना होगा और आपका अपजस। अस कही कुटिल भई उठी ठाड़ी, मानहु रोष तरंगिनी बाड़ी। पाप पहरा
पाप पहाड़ प्रगट भई सोई, भरी क्रोध जल जाई न जोई। ऐसा कहकर कुटिल कैकेयी उठ खड़ी हुई, मानो क्रोध की नदी उमड़े हो। यह नदी पाप रूपी पहाड़ से प्रकट हुई है और क्रोध रूपी जल से भरी है, देखी नहीं जाती, ऐसी भयानक है यह नदी। दो बर कुल कठिन हठ धारा, भंवर कुबरी वचन प्रचारा। ढाहत भूप रूप तरु मूला, चली विपत्ति बारिधि अनुकूला। दोनों वरदान उस नदी के दो किनारे हैं। कैकेयी का कठिन हठ ही उनकी धारा है और कुबरी मंथरा के वचनों की प्रेरणा ही भंवर है। वह क्रोध रूपी नदी राजा दशरथ रूपी वृक्ष को जड़ मूल से ढहाती हुई विपत्ति रूपी समुद्र की ओर चली है। लखी नरेश बात पूरी साची, नीति अभिसमी शीस पर नाची। गई पद विनय कीन बैठारी, जन दिन कर कुल होशी कुठारी। राजा ने समझ लिया कि बात सचमुच सच्ची है। स्त्री के बहाने मेरी मृत्यु ही सिर पर नाच रही है। तदनंतर राजा ने कैकेयी के चरण पकड़कर उसे बिठाकर विनती की कि तू सूर्य कुल के लिए कुल्हाड़ी मत बन। मागु मात अबहि देवो तोई, राम विरह जनि मारसि मोहि। राखु राम कहूँ तेहि तेहि भांति, नाही तजरि जन्म भरि छाती। तू मेरा मस्तक मांग ले, मैं तुझे अभी दे दूं, पर राम की विरह में मुझे मत मार। जिस किसी प्रकार से हो तू राम को रख ले, नहीं तो जन्म भर तेरी छाती जलेगी। देखी व्याधि साध नृपु परोधर निधुनि मात, कहत परम यारत वचन, राम राम रघुनाथ। सियावर रामचंद्र की जय। तब ठठाई फुलाउब गाला, दानी कहाउब और कृपनाई। होई कि खेम कुशल रोताई। हे राजा, ठहाकर मारकर हंसना और गाल फुलाना, क्या ये दोनों एक साथ हो सकते हैं? दानी भी कहाना और कंजूसी भी करना, क्या रजपूती में छेम कुशल भी रह सकती है? लड़ाई में बहादुरी भी दिखावें और कहीं चोट भी न लगे। छाड़ हो बचन की धीरज धरहु, जनी अब लाजिमी करुणा करहु। तनु तिय तनय धामु धनु धरनी, सत्य संध कहूँ तृण समबरनी। या तो वचन ही छोड़ दीजिए या धैर्य धारण कर लीजिए। यूं असहाय स्त्री की भांति रोइए पीटिए नहीं। सत्यव्रती के लिए तो शरीर, स्त्री, पुत्र, घर, धन और पृथ्वी सब तिनके के बराबर कहे गए हैं। मरम बचन सुनि राव कहूँ, कहूँ कछु दोष न तोर। लागे तो ही पिशाच जिमे, कालू कहावत मोर। सियावर रामचंद्र की जय। कैकेयी के मर्म भेदी वचन सुनकर राजा ने कहा कि तू जो चाहे कह, तेरा कुछ भी दोष नहीं है। मेरा काल तुझे मानो पिशाच होकर लग गया है, वही तुझसे यह सब कहला रहा है। चहत न भरत भूपत ही भोरे, विधि बस कुमति बसी जिय तोरे। सो सब मोर पाप परिणाम, भय कुठार जीविति बाम। भरत तो भूलकर भी राजपद नहीं चाहते, होनहार बस तेरे ही जीने कुमति आ बसी। यह सब मेरे पापों का परिणाम है, जिससे कुछ समय में
विधाता विपरीत हो गया। सुबस बसी फिर अवध सुहाई